40 की खिलाते थे, आपने सुना बिल्कुल सही है, लेकिन अभी 50 की कर दी है फिलहाल। यार 50 भी सही है रेट, 50 में चंगे की कहाँ मिलती है। लगाओ एक प्लेट जल्दी। टाइम लगेगा 2 मिनट, आपको रुकना पड़ेगा। अभी आकर ही खड़ा हुआ हूँ, रेडी करूँगा। अच्छा यार हमसे सबर नहीं हो जा रहा, देख के यार। बस 2 मिनट। अच्छा 2 मिनट। ओए होए होए, माल रेडी है, चीज ही ऐसी बनाते हैं भैया। ओए होए होए, ये तो यार आपने दुल्हन की तरह सजा दी। ये धनिया डल रहा है भैया। अरे यार आप तो लूटने के चक्कर में लोगों को लुभा रहे हो, तो अच्छी अच्छी चीज डाल के। ये आ गया भाई पीस, क्या बात है यार। ये लेग का पीस है, पर छोटे पीस होते हैं। अच्छा अच्छा हाँ भाई, हरी मिर्ची वगैरह भी डालो यार। सब डलेगा, क्यों परेशान। हाँ जी, रोटी भी आ गई है आपकी। अच्छा कितनी रोटी है भाई ये अभी मैंने 2 रोटी लगाई है, 60 रुपए की आपकी कंप्लीट हो गई। भाई जैसे कोई ट्राई करना चाहे तो कहाँ पे आना पड़ेगा? ईदगाह आना पड़ेगा, जयपुर में ईदगाह दिल्ली रोड।